चूं की आवाज़ निकाल रहा है ये मोटरसाइकिल। और ये आवाज़ क्यों निकाल रहा है, तो आज की वीडियो में आपको इसी आवाज़ को ख़त्म कर दिखाएंगे सिर्फ 20 रुपये में आप दोस्तों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कमर। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अल कमर ऑटो। जी दोस्तों, आपने इस मोटरसाइकिल की आवाज़ को सुना के जो कि हम पीछे से दबाने से चूं चूं की आवाज़ निकाल रहा है ये मोटरसाइकिल। और ये आवाज़ क्यों निकाल रहा है, किस चीज़ की आवाज़ है दोस्तों। बहुत सारे मोटरसाइकिलों में ये आवाज़ होती है जिसकी वजह से हमें बहुत सारी टेंशन होती है, प्रॉब्लम होती है कि ये आवाज़ क्यों है, किस चीज़ की आवाज़ है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको इसी आवाज़ को ख़त्म कर दिखाएँगे सिर्फ 20 रुपये में आप दोस्तों इस आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों, वीडियो के एंड तक लाजमी देखना। और हमारे चैनल पर आप न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों। तो आपने सारा नंबर पाने से जो इसका मोटरसाइकिल का सेंटर एक्सल होता है दोस्तों, आपने इस एक्सल के नट को आपने खोल लेना है। ठीक है, खोलने के बाद इस एक्सल का जो नट होता है इसको आपने खोल कर और एक्सल को पीछे दबाकर एक्सल को बाहर निकाल लेना दोस्तों। आपने ये चिमटे का सेंटर एक्सल होता है दोस्तों, हर मोटरसाइकिल का होता है, तो इसको आपने बाहर निकाल लेना दोस्तों। ये आवाज़ होती है कि जो हमारा सेंटर एक्सल होता है ये जंग लगने की वजह से दोस्तों ये खुशक हो जाता है, और जिसकी वजह से हमारा मोटरसाइकिल है चूं चूं की आवाज़ निकाला। जब कोई जंप वगैरह लगे या पीछे से कोई जंप लगे दोस्तों तो ये आवाज़ चूं चूं की आवाज़ करता है दोस्तों। ये बहुत ज़्यादा हमारा सर दर्द आवाज़ होती है दोस्तों। आपने इसको ग्रीस लगानी है। ठीक है, इसको एक्सल को आपने अच्छे तरीके से साफ़ करने के बाद इसको आपने ग्रीस लगा देनी है। पूरे एक्सल को अच्छे तरीके से आपने ग्रीस लगा देनी है, और ग्रीस लगाकर इसको जो है ना आपने फिट कर देना है। तो इंशाल्लाह जो आवाज़ बिल्कुल हमारी ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। तो ये आवाज़ इसी की होती है, सेंटर एक्सल की जो है ना इसकी आवाज़ होती है। जंग लग जाता है जिसकी वजह से, जंप लगने की वजह से आवाज़ देता है मोटरसाइकिल। तो इसको आपने जो है ना अच्छे तरीके से एक्सल को फ्रेम के अंदर आपने फिट कर देना है। उसके बाद आपने इसको टाइट कर देना दोस्तों। अगर आप मोटरसाइकिल का एक्सल अगर या सेंटर एक्सल अगर स्लिप हो तो आपने इसको न्यू डाल देना है। बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, क्योंकि ये अगर खुल जाए तो बहुत ज़्यादा मसला हो जाता है, मोटरसाइकिल पीछे से जोल मारने लग जाता है दोस्तों। तो आपने इसका जो नट वगैरह होता है इसको भी आपने अच्छे तरीके से टाइट कर लेना है। तो इस तरीके से इंशाल्लाह आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आपको अभी दिखाते हैं शाक को दबाकर फिर। तो ये आप देख सकते हैं हमने वैसे ही दबा रहे हैं, बिल्कुल आवाज़ हमारी ख़त्म हो चुकी है दोस्तों। ये थी आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमारे चैनल पर नहीं है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।